ये वाकया एक सच्चा वाकया है। मेरा नाम करीम है। मुझे कभी भी जिन्नों भूतों पर यकीन नहीं था। मैं इनकी कहानियों को सिर्फ कहानी समझकर ही सुन लेता था। पर शायद जब हम ऐसी मखलूक की मौजूदगी से इनकारी होते हैं तभी वो हमें दिखाई देती हैं। मेरी इस कहानी को सुनकर आपके दिमाग में बहुत सारे पहलू खुल जाएंगे और मुझे यकीन है कि आप बहुत कुछ सोचने पर मजबूर हो जाएंगे।